Hello everyone and welcome to my YouTube channel. This is Dr. Paridhi, your dental mate, sharing with you my simplified versions of dental learning. So, our today's topic is Hunter-Streicher bands. These are one of the structures which are seen on the longitudinal section of enamel. If this question comes as a short answer question, you need to write this answer in the following points, which includes the introduction, the reason as to why these structures are seen, location, how is this structure, and then the clinical significance of the Hunter-Streicher bands. So first of all, talking about the introduction as to what are Hunter-Streicher bands. These are the alternate light and dark bands with varying width, which are seen in the longitudinal section. Ye kya hai simple? Alternate light and dark bands, ठीक है? तो ये alternate light and dark bands हैं जो कि हमेशा longitudinal section of में दिखेंगे tooth के, and these are seen under oblique reflected light में दिखेंगे या फिर polarized light. ठीक है, so these three things you need to write in the introduction, that is these are alternate light and dark bands which are seen in the longitudinal section of the tooth and they are seen under the oblique reflected light or the polarized light. Okay, next, these are curved structures. Okay, curved structures with convexities facing the cervical region. ठीक है, cervical region में convexities रहती है. See, these actually are the curved structures and जो इनकी convexities होंगी ये कहाँ face करेंगी? Cervical region में. ठीक है, now let us see the reason as to why these structures are seen in the enamel. So the reason for its formation is the change in the direction of enamel rods. अब कैसा चेंज होता है? हाउ इज दिस चेंज इन द डायरेक्शन ऑफ इनैमल रॉड्स? दैट इज एक सेट ऑफ 10 to 13 इनैमल रॉड्स जो हैं एक बैंड में. देखो, सबसे पहले तो एक बैंड में देर आर 10 to 13 इनैमल रॉड्स, सो दिस फॉर्म्स वन सेट. इन दिस वन सेट ऑफ 10 to 13 इनैमल रॉड्स व्हाट इज हैपनिंग? One set is approaching with a mesial drift, whereas the other set it is approaching with a distal drift. ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है? एक सेट का जो ड्रिफ्ट है वो मीजियल है और एक सेट का जो ड्रिफ्ट है वो डिस्टल है. बिकॉज ऑफ दिस मीजियल एंड डिस्टल ड्रिफ्ट क्या होता है? ये Hunter-Streicher bands दिखते हैं, एक लाइट बैंड और एक डार्क बैंड. ठीक है, अलॉन्ग विद दैट अदर रीजन्स क्या क्या हैं? ड्यू टू difference in permeability of enamel rod, and also there is difference in the organic content of the enamel rod. ठीक है, so these are the three reasons because of which the Hunter-Streicher bands are seen in the enamel. Next, coming on to the location of Hunter-Streicher bands, ki ye tooth mein kaun se region mein dikhega? See, if we draw the crown of a tooth, then
यहाँ पे डेंटीन एंड पल्प, दिस इज पल्प, दिस इज डेंटीन एंड ये इनेमल है, ठीक है. सो दीज बैंड्स दे आर सीन इन द इनर टू थर्ड ऑफ द इनेमल, ठीक है. अगर हम इस स्ट्रक्चर को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे इनेमल को, सो जो इनर टू थर्ड पोर्शन है दैट इज दिस पोर्शन, इन दिस इनर टू थर्ड पोर्शन हंटर श्रेगर बैंड्स आर सीन. नाउ व्हाट इज द रीजन व्हाई द हंटर श्रेगर बैंड्स आर सीन इन द इनर टू थर्ड पोर्शन ऑफ द इनेमल? बिकॉज इन द आउटर वन थर्ड पोर्शन द इनेमल रॉड्स आर ऑलमोस्ट पैरेलली अरेंज्ड, ठीक है. क्योंकि आउटर में इनेमल रॉड्स जो हैं वो पैरेलल अरेंजमेंट में रहते हैं ऑलमोस्ट. देयरफॉर द हंटर श्रेगर बैंड्स आर सीन इन द इनर टू थर्ड पोर्शन ऑफ द इनेमल. ओके, दीज आर सेट्स ऑफ 10 to 13 इनेमल रॉड्स, ऑल्टरनेट लाइट एंड डार्क बैंड्स आर देयर. नेक्स्ट कमिंग ऑन टू द स्ट्रक्चर ऑफ हंटर श्रेगर बैंड्स. सो सी दिस स्ट्रक्चर आई एम एक्सप्लेनिंग यू अकॉर्डिंग टू द 14th एडिशन, ठीक है. इसमें क्या है एक्चुअली डार्क जोन्स और लाइट जोन्स को अलग अलग एडिशन में अलग अलग बताया है. देयरफॉर इफ यू राइट दिस आंसर यू नीड टू राइट दैट अकॉर्डिंग टू द 14th एडिशन ऑफ ऑबन्स, ठीक है. सो दीज स्ट्रक्चर्स दे ओरिजिनेट एट द डेंटिनो इनेमल जंक्शन एंड पास आउटवर्ड्स. सी दिस इज द इनेमल, दिस इज डेंटीन एंड दिस इज द डेंटिनो इनेमल जंक्शन. सो ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये ओरिजिनेट होते हैं डेंटिनो इनेमल जंक्शन में और वहाँ से ये पास आउटवर्ड होते हैं और आउटर सर्फेस तक कम्प्लीटली नहीं जाते हैं, ठीक है. वन थर्ड ऑफ द इनेमल जो है दिस इज लेफ्ट एंड दे ओरिजिनेट फ्रॉम द डेंटिनो इनेमल जंक्शन, ठीक है. अब इसमें दो होता है, एक इज डाया जोन एंड वन इज पैरा जोन. सी द रॉड्स विच जब हम लोग इनेमल से लाइट पास करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है. व्हेन द लाइट इज पास टू द इनेमल व्हाट हैपेंस? द रॉड्स विच आर पैरेलल टू द लाइट, ठीक है, रिफ्लेक्ट करेंगे लाइट को अवे फ्रॉम द माइक्रोस्कोप. जो रॉड्स पैरेलल होंगे टू लाइट ये क्या करते हैं, रिफ्लेक्ट लाइट अवे फ्रॉम माइक्रोस्कोप, ठीक है. ये माइक्रोस्कोप से लाइट को दूर हटाएंगे जो रॉड्स पैरेलल होंगे लाइट के, ठीक है. और ये कैसे कट करते हैं, लॉन्गिट्यूडनली. देखो ये हंटर श्रेगर बैंड्स किस में दिख रहे हैं, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन लाइक दिस. दिस इज द लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन. नाउ इफ वी आर सेइंग दैट डाया जोन्स आर दोज विच आर पैरेलल टू द लाइट, सो ऑब्वियसली दे वुड ऑल्सो कट लॉन्गिट्यूडनली. लाइट जैसे पास होगा तो उसके भी ये पैरेलल होंगे, तो ये भी लॉन्गिट्यूडनली कट करेंगे. एंड दीज आर द डार्क बैंड्स. ओके, सो डी फॉर डाया जोन एंड डी फॉर डार्क बैंड्स. ये सो दीज आर द डार्क बैंड्स. नेक्स्ट कमिंग ऑन टू द पैराजोन्स. सो जो पैराजोन होता है इसमें क्या होता है, दे आर लेस पैरेलल टू द लाइट एंड दे रिफ्लेक्ट द लाइट थ्रू. मतलब ये लेस पैरेलल होंगे टू लाइट और ये इसके थ्रू रिफ्लेक्ट करेंगे, ठीक है. अवे था उसमें, दे रिफ्लेक्ट लाइट थ्रू इट, ठीक है. एंड ये कैसे कट करते हैं, दीज कट ट्रांसवर्सली.
ठीक है, और इनको हम क्या बोलते हैं, लाइट बैंड्स, दीज आर द लाइट बैंड्स, ठीक है। अब डायाजोन और पैराजोन, इन दोनों के बीच में एंगुलेशन कितना होता है, इट इज़ 40 डिग्री एंगुलेशन बिटवीन द डायाजोन एंड द पैराजोन, ओके। सो डायाजोन इट इज़ डार्क बैंड, इट इज़ पैरेलल टू द लाइट एंड इट इज़ रिफ्लेक्टिंग लाइट अवे फ्रॉम द माइक्रोस्कोप एंड इट इज़ कटिंग लॉन्गिट्यूडनली, ठीक है। वेर इज़ पैराजोन, इट इज़ लेस पैरेलल टू द लाइट, इट इज़ द लाइट जोन, इट इज़ पासिंग लाइट थ्रू इट एंड इट इज़ कटिंग ट्रांसवर्सली, ठीक है। अब द एंगुलेशन, सी ये है डार्क जोन और यहाँ पे है पैराजोन, तो डार्क जोन और पैराजोन, ये डार्क जोन और पैराजोन, इनके बीच का जो एंगुलेशन होता है इट इज़ 40 डिग्री एंगुलेशन, ठीक है। नाउ व्हाट इज़ द क्लिनिकल सिग्निफिकेंस ऑफ दिस, ठीक है, इसका क्लिनिकल सिग्निफिकेंस क्या है, क्यों, मतलब व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस, या फिर बेनिफिट बोल सकते हैं कि बेनिफिट क्या है। सी वी हैव सीन दैट यहाँ पे कुछ रॉड्स जो हैं, जो कुछ ग्रुप ऑफ 10 to 13 रॉड्स, दे आर कमिंग विद अ मेसियल ड्रिफ्ट, वेर इज अदर ग्रुप ऑफ 10 to 13 रॉड्स, दे आर कमिंग विद अ डिस्टल ड्रिफ्ट, मतलब एक कॉम्प्लिकेटेड अरेंजमेंट है रॉड्स का, ठीक है। क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, कॉम्प्लिकेटेड रॉड अरेंजमेंट। नाउ जब भी टूथ पे कोई ऑक्लूजल फोर्स लग रहा है या फिर कुछ हैवी चीज़ बहुत ज़्यादा कड़ी हार्ड चीज़ हम च्यू कर रहे हैं, उस समय क्या होगा, बिकॉज ऑफ दिस कॉम्प्लिकेटेड अरेंजमेंट ऑफ द रॉड्स ऑब्जर्व इन द रीजन ऑफ हंटर श्रेगर बैंड्स, क्या होगा, फ्रैक्चर प्रोपोगेशन जो है या फिर क्रैक का प्रोपोगेशन थ्रू द इनामल वुड बी रिड्यूस। सी इस रीजन में कॉम्प्लिकेटेड अरेंजमेंट है, अब जब भी कोई क्रैक प्रपोगेट करेगा, सो बिकॉज ऑफ दिस कॉम्प्लिकेटेड अरेंजमेंट द प्रपोगेशन ऑफ क्रैक इनसाइड द टूथ, पल्प इंजरी और उसके फर्दर कॉम्प्लिकेशंस वुड बी रिड्यूस्ड। सो दिस इज़ व्हाट इज़ द क्लिनिकल सिग्निफिकेंस ऑफ द हंटर श्रेकर बैंड्स, दिस इज़ इट अबाउट हंटर श्रेकर बैंड्स। Now, do not forget to like, share and subscribe to my channel. Hit the bell icon if you don't want to miss the latest updates. And do let me know in the comment section below if this video helped you in any way, as this would boost me to make more videos of even better versions for you all. So stay tuned and keep visiting. Thank you.